ਸੁਨਾਮ ਲੜਤੀ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਆਇਸ਼ਾ ਨਾਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੀ ਜੰਮੂ ਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਰੇ ਪੜਦੀ ਹੈ ਬੀਐਸਸੀ ਨਰਸਿੰਗ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਘਰੇ ਮਿਸ ਹੈਪਨਿੰਗ ਉਹਦੇ ਗ੍ਰੈਂਡਫਾਦਰ ਦੀ ਡੈਥ ਦੱਸੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕਾਰਨ ਉਹ ਘਰੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਰ ਕਾਲਜ ਵਾਲੇ ਉਹਨੂੰ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਤੇ 4000 ਰੁਪਏ ਫਾਈਨ ਮੰਗ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਨਣਾ ਕਿ ਆਇਸ਼ਾ ਤੋਂ ਕੀ ਕੀ ਮੈਟਰ ਹੈ ਪੂਰਾ नाम है जी आपका मेरा नाम मुदबीरा है मैं बी एस सी नर्सिंग फोर्स ये आयशा तो आपकी बहन है हाँ जी ये मेरी सिस्टर है ठीक है जी क्या Actually, हमें है? ये प्रॉब्लम होगी हमें घर पे डेथ हो गई और हमने इनको सुबह सुबह बताया कि हमें घर जाना है इन्होंने हमें बिल्कुल भी नहीं माना पहले बोला ठीक है आ जाओ हम आए कॉलेज में आए मैम ने बोला मैं छुट्टी दे दूंगी हमने कैब भी बुक करवा दी हमने कैब वाला भी बुलाया यहाँ पे लेकिन जब वो आया फिर प्रिंसिपल मैम ने क्या बोला अंदर से उनका क्या आया उन्होंने बोला की आप जाओ घर पर चालीस दिन तक वापस मत आना तुम्हें एबसेंट लगेगी तुम घर जाओ

तो सीधे हमें ये बोल हमें थ्रेट करते कि तुम्हारा रिजल्ट देखो हम क्या रिजल्ट दे हमें पता है हम पढ़ते हैं ये हमें रिजल्ट की थ्रेट क्यों देते हैं बोलते हैं रिजल्ट देखो और उसके बाद ये क्या बोलते हैं कि हाँ तुम मैं ये करेंगे हम जो करेक्ट सर्टिफिकेट है उस पर हम रेड पेन से साइन करेंगे फिर ये करेंगे वो करेंगे ये हमारे साथ क्यों ऐसे करें जबरदस्ती करें और हमें अपना जस्टिस चाहिए जो हमारे साथ हो रहा और अभी भी स्टूडेंट्स को बंद रखा है जो जूनियर से उनको अंदर बंद किया गया है हमारी लंच ब्रेक है पर उनको अंदर बंद रखा गया ताकि वो यहाँ ना आए कुछ ना बोले यहाँ पे तो हम यही चाहते हैं कि हमें अपना जस्टिस चाहिए जितने भी बच्चे सभी बच्चों को प्रॉब्लम इतने कम बच्चे हम इसलिए पे क्योंकि बच्चों को बंद किया गया है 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 अंदर आपका कहना आज है, मेरे साथ आप, आपका कहना कहना मेरे साथ बच्चों को बाहर नहीं कर आज मेरे साथ हो रहा है सुबह उनके साथ भी हो सकता है प्रॉब्लम तो डेथ कोई ड्रामा नहीं है हम डेथ तो के लिए कोई ड्रामा कर बोल रहे तुम ड्रामा कर रहे हो और मैम ने एंड पे हमने तो भी बताया प्लीज हमें जाने दो हम फाइन नहीं देंगे दो और ऊपर से हमें फिफ्टीन से हॉलीडेज है वो तो दो दिन का भी वो फाइन बोले नहीं चालीस दिन का फाइन देना जब हमने बोला हमें घर जाने तो बोलते हैं, मैं अपना डिसीजन चेंज तो नहीं कर सकती हूँ तो अगर वो डिसीजन चेंज नहीं करते, हम और कुछ स्टेप ले गए आगे यही हमारी यही प्रॉब्लम है

तो फिर हमें नहीं लगता है कि उनको ये करना चाहिए कि हमें थ्रेट्स देने चाहिए या फिर हमारे रिजल्ट से पे उनक, उसका इम्पेक्ट नहीं आना चाहिए ये मेरी बात है एक ये बच्चे बोल रहे हैं कि करीब गरीब साल का पंद्रह से बीस हजार फाइन में चला जाता है ये क्या जी चला, चला जाता, जाता है? ओब्वियसली वो चला ऐसे जाता ऐसा कौन सा फाइन की आप लोग क्या गलती करते हो कि उनको इतना फाइन भरना पड़ता है आपको देखिये हम घर जाते हैं ऑब्वियसली कभी किसी की डेथ होती है किसी की शादी होती है या फिर कोई इवेंट होता है घर पे तो उसमें दो तीन दिन लगते हैं चार दिन दस दिन लगते हैं या किसी की ये होता है कि, कि किसी की सप्ली आ जाती है उसको प्रिपेयर करने में हो सकता है कि वो हॉस्टल में बैठे उसको रेडी करें तो ऐसे तो मतलब 10-15 दिन तो लग ही जाते हैं तो उसके रिगार्डिंग भी फाइन करता है बस बेसिकली बात यह है कि अगर हम कोई बात रखेंगे तो वो हमारा राइट है और हम नहीं चाहते कि उस बेस पे हमारा हमारे रिजल्ट कोई इम्पेक्ट आ जाए ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੇ 112 ਤੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨੂੰ ਚੁੱਪੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਅਸੀਂ ਗਏ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਛੁੱਪੀ ਕਰ ਰੱਖੀ ਐ ਹਾਂ ਇਹ ਉਹ ਜਾਣਵੁੱਤ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਛੁੱਪੀ ਦੇ ਰੱਖੀ ਐ ਵੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਡੀਆਂ ਅਸੀਂ ਆਵਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਆਵਾਂ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਨਾ ਪਾਏ ਹੋ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਸਾਡੀ ਜਨਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਜੁਰਮਾਨਾ ਨਾ ਲਾਓ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਰੂਲ ਨਹੀਂ ਆਜੀ ਤੋੜ ਸਕਦੇ ਵੀ ਰੂਲ ਮੁਤਾਬਕ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਊਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਕਰਨਾ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਰੂਲੇ ਨੂੰ ਕਾਹ ਕਹਿਆ ਵੀ 10 ਰੂਪਏ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜੰਨੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਜੇ ਝੂਠ ਲਿਖਿਆ ਜੁਰਦਾਨ ਮਾਰਕਟ ਹੋਈ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਜੇ ਝੂਠ ਲਿਖੀ ਅਸੀਂ ਰੂਲ ਮੁਤਾਬਕ ਜੁਰਮਾਨਾ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ